यार भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ। आप वीडियो देखकर चले जाते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो यार। छोटे भाई का वीडियो है यार, सब्सक्राइब कर दो यार। सब्सक्राइब करने से आपका कोई कुछ नहीं जाएगा, सिर्फ लाल बटन को दबाना है यार। सब्सक्राइब कीजिए गुरु टेक्निकल शो।
तो फ्रेंड्स हम तालाब के पास आ चुके हैं टेस्टिंग करने के लिए हमारा बोट काम कर रहा है कि नहीं। तो फाइनली हम तालाब के पास आ चुके हैं। मैं टेस्ट करने वाला हूँ। देखिए आगे पीछे होना है कि नहीं। देखिए आगे जा रहा है और आगे जा रही है। लेफ्ट राइट का बटन है। देखिए आगे जा रही है अच्छी तरीके से, कोई दिक्कत नहीं। अभी पीछे आएगा। देखिए देखिए पीछे पीछे आ रहे हैं। देखिए आगे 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 जा रहे हैं। अभी पीछे आएगा। देखिए पीछे आ रहे हैं। देखिए दोस्त अच्छी तरीके से बहुत दूर जाता है। एंटीना का बहुत दूर पकड़ता है। बैटरी बैकअप तो ज़्यादा है, 2 से 3 घंटे तक रुक जाता है बैटरी बैकअप। बहुत दूर जाता है। इसका एंटीना बहुत दूर पकड़ता है। दोस्त इसका ब्लेड इतना सॉफ्ट है कि पत्ते वगैरह लग रहा है तो कट जा रहा है। देखिए कितना पत्ता तालाब में। तो अच्छी तरीके से हमारा बोट काम कर रही है। देखिए कितना फास्ट, देखिए कितना फास्ट जा रहे हैं यार। दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा, एक रिक्वेस्ट, आप वीडियो देख के चले जाते हो यार, सब्सक्राइब नहीं करते यार। सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो यार। जब भी मैं ऐसा वीडियो छोड़ूंगा आपको पहले ताज़ा ताज़ा मिल जाएगा यार। तो यार सब्सक्राइब नहीं करते यार, वीडियो देख के चले जाते हो। तो यार सब्सक्राइब कर दो यार, छोटी सी रिक्वेस्ट है। आपका कुछ नहीं जाएगा, आपका बस सब्सक्राइब लाल बटन ही दबाना है।